क्या आप खांसी, जुकाम और सांस की दिक्कत से हैं परेशान? आयुर्वेद में इसका उपचार है स्वरसम श्रृंगवेरस्य माक्षिकेण समन्वितम पाय्यच्छ्वास का सपनम प्रतिशायक फापहम, अर्थात अदरक का ताजा रस निकालें, उसमें बराबर मात्रा में शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 चम्मच सुबह शाम सेवन करें। श्वास, खांसी, जुकाम और कफ में मिलेगा चमत्कारी लाभ। आयुर्वेद अपनाएं, सेहत पाएं। ऐसे और नुस्खों के लिए सब्सक्राइब करें प्रयाग वाणी को। धन्यवाद।